हम ट्रक ड्राइवर जब रोड पर चल रहे होते हैं तो अक्सर कार वाले हमारे आगे आ जाते हैं। वो अपनी कार की स्पीड दिखाने लगते हैं, फ्री दिखाने लगते हैं कि मेरी कार बहुत भागती है। तो उन कार वालों से कहना है, भाई ऐसा नहीं है, हमारा ट्रक भागता नहीं है, इसको हम भगाते ही नहीं है। अगर एक बार हमने इसको भगाना शुरू कर दिया ना तो 100 की स्पीड में जब ट्रक होता है ना तो पिछले टायरों में से ऐसी आवाज आती है, सड़री सड़र सड़री सड़र। और एक बार इसने मौसम पकड़ लिया तो इसको रोकना मुमकिन ही नहीं, नामुमकिन हो जाता है। और इतनी स्पीड हो जाती है कि किसी का बाप इसको नहीं रोक सकता है।